तो संगवारी हो जय जोहार, वेलकम बैक मेरे ब्लॉग में। और देख सकत हो मैं अभी आ गया हूँ कोटबा रोड में। देखो हमार ऑटो गैरेज के पास। तो आप मन भी यहाँ आके बाइक बना सकत हो अगर कोई कोटबा रोड में जाता रही हो तो। यहाँ मेन रोड में ही बस ऑटो सेंटर, यहाँ आ सकत हो और अपना बाइक बनवा सकत हो। देख सकत हो इतना नहीं हमारे भैया घर रोड है ना हूँ। धीरे देखो मेन रोड है, पिकअप में चलत है ऐसे ही। आगे तो बताऊँ संगवारी हो सब बने वाले। देखो बादल वादल छा रखे से पानी वानी फिर से गिर सकत है शायद। त्रिपुरा सब तरफ बादल छा रखे हैं। फिर मौसम इतना बना थे हर जगह बहुत ज़्यादा धूप करा रही, सो हिसाब से तो पानी गिरना चाहिए। अगर कि इतना ज़्यादा धूप करा रही तो पानी गिर सकता है, लेकिन पता नहीं गिरे कि नहीं गिरे। तो प्रिया अच्छा ही लागत है। तो संगवारी हो हम आए हैं अभी बाइक बनवा लेते हैं घर रहना। अभी बाइक बनवा लाए हैं दोस्त के, जो वायरिंग फ्लैट हो गया रही से लागत है रेलो वाइजर खराब हो गया तो हाँ हमारे दीपक भाई कराया हैं। तो देखो वाइजर नया लगा दी से, और अभी जो भी करा थे ब्रेक शू मतलब बना देते वीडियो डालना है। देख सका तो फिर से दे मौसम करवट लिए थे और पूरा काला घना बादल है पूरब की तरफ से चढ़ा थे एकदम, और सब चलते हुए इसने आ थे। और देखो पूरा बादल पूरा छा गए है, इतना पानी गिरे है जैसे लगा थे हमारी गाड़ी जल्दी से बना दी दीपक भाई। अगर बाद हम घर जाबो तो ठीक लगी, अगर दिन बहुत ज़्यादा पानी है और अभी पी सकते तो उस हिसाब से रिक्शा का बता तो संगवारी हुए थे कैसे पूरा बादल सब तरफ छाए है। कोटबा रोड में पूरा अंधेरा हो गई है। तो जब फिर से पानी गिरेला चालू करा थे एकदम ज़्यादा, उसको तब बाजत हो ना, पूरा बाजत है हर्षा भरना पानी गिरेला एकदम से चालू कर दे थे। पानी गिरेला एकदम से चालू कर दे थे, एकदम से देखते देखते संगवारी को पानी हम इतना गजा के बहुत ज़्यादा जोर से गिरे लगी और इतना गिरे लगी कि टाइम तक रुके रुका थे वहाँ, और छोड़े के नाम नहीं ले थे और बहुत ज़्यादा गिरा था।